हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, एज यू कैन सी ऑन द थंबनेल, द सैलरी ऑफ ऑल क्रू ऑन बोर्ड। जितने भी ऑन बोर्ड मेरे शिप में क्रू हैं उनकी मैं सैलरी आपको बताऊंगा रैंक वाइज, एंड उनका एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा कि उनको कितने ईयर्स का एक्सपीरियंस है। सो फर्स्ट लेट मी टेल यू द नेम ऑफ माई कंपनी। सो द नेम ऑफ माई कंपनी इज़ सिनर्जी मेरीन प्राइवेट लिमिटेड, ओके। एंड नाउ माई वेसल, द टाइप ऑफ वेसल इज़ बल्क कैरियर, इट इज़ गेयरलेस बल्क कैरियर, ओके। सो देर इज़ नो क्रेन ऑन माई शिप, गेयरलेस मीन्स नो क्रेन, सो इट इज़ गेयरलेस बल्क कैरियर। एंड इट इज़ केप साइज, केप साइज मीन्स विच इज़ हैविंग 9 कार्गो होल्ड्स। केप साइज बल्क कैरियर means a bulk carrier which is having 9 cargo holds. So it's a 10 year old ship. So why I am telling you the type of vessel, because the salary of crew on board depends on the type of vessels, okay. So it is different on container vessels, it is different on tanker vessels, and etc. So I have calculated all their salaries in dollars as well as in rupees also. So first I'll start from deck department. I'll go from top to bottom, which means from master to trainee OS, okay, to the bottom most rank, from the top most rank to the top bottom most rank. So first let me start with master. So the master salary is $8,500, which is equals to 6,31,500 rupees, okay. Then chief officer salary is $8,400, which is equals to 6,24,120. And one more thing guys, here I have kept 74.3 rupees, the price of dollar here, okay. So $1 is equals to 74.3. So that's the rate I have kept here. On that, on behalf of that rate, I have calculated all their salaries in rupees. So now the second officer, his salary on board is $3,800, which is equals to 2,82,340 rupees. Then comes third officer, his salary is $2,500, which is equals to 1,85,750. Then comes trainee, which means deck cadet, so trainee of officers, his salary is $550, okay. There is no overtime for trainee, so he got fixed salary, okay. So which is equals to 40,865 rupees. Then comes crew department in deck side. So I'll start with bosun. So the bosun basic salary here on gearless bulk carrier cape size is $1,655, okay. Then if he gets a chance to clean cargo hold, which means obviously they get a chance to clean cargo hold and they get extra allowance money for that also. So they are getting $500 for cleaning the cargo hold. So his basic salary with fixed overtime and the normal overtime they get is $1,655, which means $1,655 plus the cargo hold cleaning $500, which sums up to $2,155, okay. So his basic salary without overtime, without cargo hold cleaning is 1,22,966, and with cargo hold cleaning is 1,60,116 rupees, okay. So now next, same concept goes for AB. So AB salary here is basic salary $1,466, then plus $500
बिकॉज वाई आई एम सेइंग दिस बिकॉज नॉट एवरी मंथ दे गेट अ चांस टू क्लीन द कार्गो होल्ड. ओके सो समटाइम्स दे गेट्स इन लाइक वी आई हैव क्लीन्ड कार्गो होल्ड इन जनवरी. सो नेक्स्ट टाइम आई विल गेट चांस टू क्लीन दैट कार्गो होल्ड इन मार्च. सो इट डिपेंड्स, समटाइम्स यू गेट समटाइम्स यू वोंट. सो मे बी इन 1 9 month कॉन्ट्रैक्ट यू विल गेट 4 times और 5 times यू विल गेट कार्गो होल्ड क्लीनिंग मनी. सो देयर प्राइस इज ₹500, सॉरी $500 फॉर कार्गो होल्ड क्लीनिंग. सो हेयर ए बी सेल बेसिक सैलरी इज $1,466, देन विच इज इक्वल्स टू 1,08,923 रुपीज. बट इफ ही गेट्स कार्गो होल्ड क्लीनिंग विच मीन्स प्लस $500, सो इट सम्स अप टू 1,966 डॉलर विच इज इक्वल्स टू 1,46,073 रुपीज. सो हेयर द सीनियर ऑफिसर्स एक्सपीरियंस आई वोंट बी एबल टू शेयर, बट हेयर बोसन एक्सपीरियंस इज 18 ईयर्स, 18 ईयर्स, ओके 17 to 18 ईयर्स. देन ए बी एक्सपीरियंस हेयर इज 15 to 16 ईयर्स, 15 to 16 ईयर्स, ओके. देन कम्स ओ एस, ऑर्डिनरी सीमैन, हिज बेसिक सैलरी इज $1,177 प्लस ही ऑल्सो गेट $500 फॉर कार्गो होल्ड क्लीनिंग. सो विच इज इक्वल्स टू $1,677. सो ही गेट्स एट द एंड 1,24,601. सो आई फॉरगॉट टू कन्वर्ट हिज बेसिक सैलरी. वेट, आई विल कन्वर्ट इट राइट नाउ. 1,177 हिज बेसिक सैलरी इज इक्वल्स टू इन टू 74.3. सो इट्स 87,451 रुपीज़. ओके हिज बेसिक सैलरी प्लस इफ ही गेट्स कार्गो होल्ड क्लीनिंग $500, देन इट इक्वल्स टू 1,24,601. ओके सो नाउ हिज एक्सपीरियंस इज 3 to 4 years. ओके 3 to 4 sales. देन कम्स ट्रेनी फिटर डेक. ओके सो डेक ट्रेनी फिटर गेट्स $1,100. ओके ट्रेनी फिटर एंड दिस इज हिज सेकेंड शिप. सो ही गॉट 1 year एक्सपीरियंस एंड दिस इज हिज सेकेंड शिप. ओके सो हिज मनी इज इक्वल्स टू इन रुपीज 81,730 रुपीज, 81,000. ओके देन कम्स ट्रेनी ओ एस विच इज मी. सो माई सैलरी इज बेसिक सैलरी इज $400 एंड वी ऑल गेट लीव पे. ओके देर इज अदर वन ऑप्शन दे इंक्लूड इन आर सैलरी इज लीव पे, एवरी वन गेट्स इट. सो द रेट ऑफ माई लीव पे इज $50 पर मंथ. सो एट द एंड ऑफ मंथ आई एम गेटिंग $450. ओके विच इज इक्वल्स टू 33,435. एंड इफ आई गेट कार्गो होल्ड क्लीनिंग, सो मे बी आई हैवन गेट इट राइट नाउ, बट आई एम वेटिंग टिल आई गेस इन नेक्स्ट मंथ आई विल गेट इट. सो मे बी इट विल $100. सो माई सैलरी विल गो अप टू 40,000 पर मंथ. ओके देन वी आर डन विद डेक डिपार्टमेंट. नाउ विल मूव फॉरवर्ड टू इंजन डिपार्टमेंट. सो हेयर चीफ इंजीनियर, सो हिज सैलरी इज $9,300. ओके $9,300 इज फ्रॉम बांग्लादेश. सो हिज मनी हिज सैलरी इन रुपीज इज 6,90,990. इट इज मोर देन मास्टर. ओके इट इज मोर 60,000 मोर देन मास्टर. ओके देन सेकेंड इंजीनियर सैलरी इज $8,200, $8,200 विच इज इक्वल्स टू 6,09,260 रुपीज. ओके देन कम्स थर्ड इंजीनियर, हिज सैलरी इज $4,200
एंड इट इज़ इक्वल्स टू 3,12,060 रुपीज़, ओके, एंड देन फोर्थ इंजीनियर 2,500 डॉलर, इट इज़ इक्वल्स टू 1,85,750 रुपीज़। नाउ ऑयलर, ओके, ऑयलर सैलरी इज 1,500 डॉलर, देन इट बिकम्स 1,11,450 रुपीज़। देन वाइपर, वाइपर इज 1,204, विच मीन्स 1,204 डॉलर, विच इज इक्वल्स टू 89,457, ओके, 89,000। देन फिटर, विच इज इंजन फिटर, ओके, ही इज द एक्सपीरियंस्ड वन, ही इज नॉट ट्रेनी, सो ऑन इन सिनर्जी, इफ यू आर कमिंग एज अ ट्रेनी फिटर देन यू विल गेट 1,100 डॉलर, बट वेन यू विल बिकम अ फिटर आफ्टर टू सेल्स और थ्री सेल्स देन योर सैलरी विल बी 1,800 डॉलर। सो हेयर ही इज गेटिंग 1,800 डॉलर, विच इज इक्वल्स टू 1,33,740 रुपीज़। देन ट्रेनी ETO, विच मीन्स 32 आप ट्रेनी इलेक्ट्रिकल ऑफिसर, हिज सैलरी इज 2,500 डॉलर, सो ही हैज़ 4 ईयर्स एक्सपीरियंस, ओके, सो हिज सैलरी इज 2,500 डॉलर, विच इज इक्वल्स टू 1,85,750 रुपीज़, ओके, 1,85,750 रुपीज़। देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हेयर वी कंप्लीटेड द इंजन डिपार्टमेंट, नाउ वी आर लेफ्ट विद गैली डिपार्टमेंट। सो इन गैली आवर चीफ कुक, ही इज ऑल्सो वेरी एक्सपीरियंस्ड पर्सन, डोंट नो हाउ मच ईयर्स बट ही इज एक्सपीरियंस्ड, आई कैन टेल बाय द टेस्ट ऑफ हिज फूड, ओके, सो ही इज गेटिंग 1,722 डॉलर, विच इज इक्वल्स टू 1,27,944 रुपीज़, ओके, 1,27,944 रुपीज़। एंड द जी एस जनरल स्टीवर्ड, ही इज गेटिंग 1,280 डॉलर, 1,280 डॉलर, एंड इट बिकम्स 95,104 रुपीज़, 95,000, ओके। सो गाइज, दिस इज द सैलरी ऑफ क्रू ऑन बोर्ड, हेयर आई हैव डन द कैलकुलेशंस, इफ यू कैन सी। सो आई हैव ऑल्सो सम्स अप द होल क्रू सैलरी, सो इट बिकेम्स 49,00,000 रुपीज़, 97,811, 49,00,000, विच मीन्स अप्रॉक्सीमेटली 50 लैक्स। सो इफ वी सम्स अप ऑल क्रू सैलरीज, इट विल बिकम 50,00,000 रुपीज़। सो दैट मच मनी चार्टर इज पेइंग टू क्रू एज अ सैलरी, देन आर फूड एंड अदर एक्सपेंसिज आर डिफरेंट। सो वन मोर थिंग, माई वेसल हैज 3 ABs, ओके, 3 AB, एबल बॉडी सीमैन, एंड 1 OS एंड 1 ट्रेनी OS, एंड देर इज नो डेक कैडेट ऑन माई शिप राइट नाउ। सो आई एम वर्किंग हेयर एज अ डेक कैडेट एज वेल एज ट्रेनी OS, सो आई एम डूइंग 2 person जॉब एट अ टाइम, एंड वी आर हैविंग 2 ऑयलर्स, ओके, ऑन बोर्ड, 1 वाइपर, एंड देर इज नो ट्रेनी वाइपर ऑन माई शिप, ओके, ट्रेनी OS इज देयर बट ट्रेनी वाइपर इज नॉट देयर। सो स्लोली स्लोली सिनर्जी यू नो कटिंग डाउन द ट्रेनी वाइपर डेजिग्नेशन ऑल्सो, सो आई हैव हर्ड दैट फ्रॉम द कंपनी पर्सन्स ओनली, ओके। सो थैंक यू गाइज, इफ यू लाइक द वीडियो देन डू लाइक एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। दिस इज द सैलरी ऑफ ऑल क्रू ऑन बोर्ड विच ऑन माई शिप, सो दैट्स इट, थैंक यू एंड हैव अ ग्रेट डे।